ચોરી ના ગુનામાં બંધ કાચા ગામના કેદીનું મોત મામલે પરિવારે પોલીસ પર ગંભીર આરોપ લગાવી ફોરેન્સિક પી એમ ની માંગ કરી છે સુરત ની હાઈટેક લાજપોર જેલમાં કેદીનું મોત થયું હતું યુવાના મોતને પગલે પરિવારજનોએ પોલીસ પર ગંભીર આક્ષેપ લગાવ્યા હતા અને ફોરેન્સિક પીએમ ની માંગ કરી હતી સાથે જ જ્યાં સુધી ન્યાય ન મળે ત્યાં સુધી મૃતદેહ ન શીખવાનું નક્કી કરી સિવિલ હોસ્પિટલમાં પોતાની માંગ બુલંદ કરી રહ્યા છે પરિવારજનોએ કહ્યું કે તેને એવી કોઈ તકલીફ ન હતી તેની હત્યા કરવામાં આવી છે જેથી જવાબદાર અધિકારીઓ કર્મચારીઓ સામે એટ્રોસિટીનો ગુનો દાખલ કરી કાયદેસરની કાર્યવાહીની ખાતરી આપવામાં આવશે ત્યારબાદ જ અમે મૃતદેહ સ્વીકારશું

तो उसके लिए हमने जो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस होती है उस तरह 54 फोर ट्वेंटी के तरफ दर्ज किया है उसकी इंक्वायरी उसकी तपास हमारे ए सी पी एम पी को कर रहे हैं और उसका चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट भी मजिस्ट्रेट इंक्वायरी भी करते हैं है कस्टोडिये होता है और उसके अलावा इसका जो इंक्वेस्ट पंचनामा है वो डेप्टी कलेक्टर रैंक के अधिकारी है श्री शाह उन्होंने भरा है तो उस तरह इसकी तपास चल रही है परिवार द्वारा किया गया परिवार द्वारा टॉर्चर का आक्षेप किया गया है लेकिन उनको सीसीटीवी भी दिखाया है और जो पंचनामा होता है उसमें कोई है। और उसमें कोई एक्सटर्नल इंजरी नहीं आ रही है डिटेल पीएम रिपोर्ट का हम वेट कर रहे है गया गया। उन, उनके साथ समझावट चालू है हम समझा रहे हैं कि जो भी होगा वो जो कानून के दायरे में रह के जो होगा सही वही हम करेंगे घटना क्या घर से निकला तो दे। हाँ वो वो बोल रहे है उसके बाद उसकी तबियत बिगड़ी और सब ऑन बैकॉर्ड है उसको ठंड लग रही थी उसको वॉमिटिंग हो रही वो सब ऑन बैकोर्ड है वो परिवारजनों को हमने सब बता दिया कुछ हाइड नहीं किया कुछ छुपाया नहीं सब बताया गया, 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 में जाने के बाद बाहर निकलती नहीं नहीं वो उसको सिम कार्ड लेके गया था तो वो सिम कार्ड उसको मिला था उसके लिए देर लगी ये नॉर्मल प्रोसीजर होता है जेल में जाते हैं तो चेक करते है झड़पी लेते हैं और उसके बाद तो उसको जेल सिपाही ने पानी पिलाया और फिर दवा खाने जब इसको यहाँ पे सिविल में लेके आए थे उनकी मौत हो गई थी तो शाम को तो उसको परिवार को बोला गया था परिवार का नहीं, नहीं। उसी टाइम बोल दिया था क्योंकि पीएम इतने देर किया कि परिवार जन आ जाए देख ले उसके बाद ही पीएम स्टार्ट करे कोई आक्षेप ना हो इसीलिए